नंबर 1, शेर एकमात्र ऐसा जानवर है जो दुनिया के 15 देशों का राष्ट्रीय पशु है। फैक्ट नंबर 2, ऊँट एक ऐसा प्राणी है जो आंखें बंद करके भी देख सकता है। फैक्ट नंबर 3, लायर बर्ड नाम की ये बर्ड किसी की भी नकल हूबहू निकाल सकती है। फैक्ट नंबर 4, गोरिल्ला पानी से इतना डरते हैं कि वो उसे पीते भी नहीं। पानी की सारी जरूरतें पौधे और फल खाने से हो जाती है। फैक्ट नंबर 5, गिद्ध पक्षी सबसे ज्यादा ऊंचाई तक उड़ने वाला पक्षी है जो 12 किलोमीटर की ऊंचाई तक उड़ सकता है।